तो सो गाइस, टेंट तो मेरा लग चुका है, बाहर आग जली है, देख सकते हो। तो अब मैं, ठंडा हो रहा है, ऐसा करता हूँ चाय बना लेता हूँ अपने लिए। रात के कम से कम 9 बज गया। तो बिल्कुल अकेला हूँ मैं, ऐसा नहीं कि कोई है मेरे साथ। मज़ा भी आ रहा है, बाहर आग जल रही है बढ़िया सी, चाय हमारी बन रही है। अभी वैसे सच बताऊँ तो डर तो नहीं है, सिर्फ डर है तो जंगली जानवरों की, बस हो गया, और किसी चीज़ की डर नहीं है। क्योंकि पहाड़ों में आपको पता ही है, जंगली जानवर, बाघ वगैरह या फिर तेंदुए वगैरह कहीं से भी अटैक कर सकते हैं आपके ऊपर। वैसे बाहर आग जली है, वैसे कोई ख़तरा नहीं है। अंदर हूँ मैं, टेंट के अंदर हूँ, तो वैसे कोई ख़तरा नहीं है। शुरू में कैंपिंग करने में प्रॉब्लम तो बहुत आ रही है। ब्लैक चाय बना रखी है मैंने, ये वाह, चाय बहुत ही बढ़िया बना रखी है, कड़क चाय एकदम, मज़ा आ गया चाय में। चाय तो पी ली मैंने, अब ऐसा करता हूँ ऑमलेट बनाता हूँ। तो ऑमलेट नहीं, पहले बनाता हूँ मैं मैगी, उसके बाद बनाऊँगा ऑमलेट। तो बने रहना ब्लॉग में, मज़ा आ रहा है मुझे, तो आपको भी मज़ा आना चाहिए। मैंने 2-3 वीडियो शूट कर दी, लेकिन आपको मैंने अपना नाम नहीं बताया, और मैं कहाँ से हूँ ये भी नहीं बताया। मैं हूँ उत्तराखंड से, मेरा नाम है निर्मल सिंह। ज़्यादा बातें नहीं करते हुए ऐसा करता हूँ मैं, आपको मैंने बता दिया मैं कहाँ से हूँ, क्या हूँ। तो ऐसा करता हूँ मैं अपने लिए मैगी बनाता हूँ, फिर उसके बाद ऑमलेट बनाता हूँ। अपना प्याज टमाटर अच्छे से फ्राई हो चुका है, अब डाल लेता हूँ मैगी। जो मैंने आग जलाई थी वो लगभग सिर्फ कोयले बच गए। लकड़ी है, लकड़ी तो बहुत है उसमें, लेकिन आग जली नहीं। जली क्या, मैंने जलाई नहीं, क्योंकि मैं गया ही नहीं बाहर आग जलाने के लिए। मैगी बना रहा हूँ, फिर उसके बाद ऑमलेट वगैरह बनानी है। तो रात तो कैंपिंग में ही गुजारनी है। अभी मैगी बनती है तो मैगी खाते हैं, फिर उसके बाद ऑमलेट बनाते हैं। तो मैगी अपनी बन चुकी है, तो ये देख सकते हो अपनी मैगी कुछ इस तरह से। तो
खा के देखते हैं टेस्ट कैसा है। मज़ा आ गया। सच बताऊं तो ऐसे कैंपिंग में ना खाने का कुछ अलग ही मज़ा होता है, टेस्ट कुछ अलग ही है। जंगलों में कैंपिंग कर रहे हो, रोज़ इस तरह से खाना खा रहे हो ना, तो मज़ा ही कुछ अलग है। मैगी का मज़ा ही कुछ अलग है, ये देख सकते हो आप। सच में बहुत ही टेस्टी बनी है, मज़ा आ गया। तो ये देख सकते हो मैगी का कुछ अलग ही टेस्ट है। मैगी तो हो चुकी है अपनी फिनिश। तो ऐसा करता हूँ, ऑमलेट बनाता हूँ। ऑमलेट के साथ बंद रोटी है वो खाता हूँ, फिर उसके बाद सो जाता हूँ। जानवर की जैसी आवाज़ आ रही है पीछे से, कुछ तो है, पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ है, लेकिन ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। कुछ तो है, पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ आ रही है, लेकिन बहुत दूर से आवाज़ आ रही है। लेकिन आप लोगों को आ रही हो नहीं आ रही हो, मेरे को सुनाई दे रही है आवाज़, लेकिन बहुत दूर से है वो आवाज़। जो वहाँ से भी है, नज़दीक से नहीं है, बहुत दूर से आवाज़ आ रही है। शायद वीडियो में रिकॉर्ड हो रहा हो नहीं हो रहा हो आवाज़, लेकिन बहुत दूर से है आवाज़ वो। तो ऐसा करता हूँ, अब मैं ऑमलेट बना लेता हूँ अपने लिए। तो ये देख सकते हो ब्रेड ऑमलेट अपनी बन के तैयार है। खा के देखते हैं कैसा है टेस्ट। बढ़िया बनी है। अरे यार, उसको तो मैंने बिछाया नहीं। चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही सो जाते हैं। तो सो गाइस, खाना तो हो गया अपना, अब सोने की तैयारी करता हूँ। इसको तकिया लगा के सोता हूँ अब मैं। तो गाइस, जो स्लीपिंग बैग है ये बहुत ही गर्म है। इसमें बहुत ही गर्म होता है, क्योंकि ये -5-10 में चलता है। जो हमारे आर्मी के जवान सियाचिन में काम आता है, ये वही वाला स्लीपिंग बैग है। इसमें बहुत गर्म होता है, देख सकते हो। इसमें इतना गर्म है ना, बहुत ही गर्म होता है इसमें। सर्दी का तो बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा है, बहुत गर्म है ये। अगर मैं इसमें रात में 1 घंटे के लिए सो जाऊंगा तो मुझे पसीने आने लग जाएंगे, इतना गर्म है। सच बताऊं तो ना 12 साढ़े 12 हो गया, तो अब मैं सो जाता हूँ।